गर्मी से परेशान दादी बर्फ की सिल्ली पर बैठकर नहाने लगी। लेकिन तेज धूप में बर्फ पिघल गई। दादी को गुस्सा आ गया। वो झट से फ्रिज में घुस गई, पर थोड़ी देर में फ्रिज भी जलने लगा। दादी गुस्से में फ्रिज तोड़ डाली। ये देखकर एक कछुआ अपनी पीठ पर बर्फ का छोटा सा घर ले आया। अब दादी मस्त ठंडी ठंडी हवाओं में रहती हैं। पर बेचारा कछुआ रो रहा है, क्योंकि उसकी पीठ जल रही है। क्या तुम उसे हंसाओगे? तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करो।